हेलो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में मैं आपको ये बताने जा रहा हूँ कि कैसे आप अपने पोको X5 एंड्रॉइड मोबाइल फोन में आप अपने मोबाइल फोन के ना स्पीकर की साउंड की प्रॉब्लम को आप सॉल्व कैसे कर सकते हैं। आज के इस वीडियो में मैं आपको डिटेल में जानकारी देने वाला हूँ। तो चलिए यहाँ पे वीडियो को हम स्टार्ट कर लेते हैं। देखिए दोस्तों, कभी भी अगर आपके मोबाइल फोन के स्पीकर में साउंड की प्रॉब्लम आती है तो इसके सॉल्यूशन के लिए करना क्या है। सबसे पहले तो मोबाइल फोन को रिबूट करना है। इसके लिए फोन के साइड वाला पावर बटन आपको उंगली से दबा के रखना है। आपका ये पेज आता है, इसमें आपको रिबूट का ये ऑप्शन टैप करना है। इससे क्या होगा, मोबाइल फोन ऑटोमेटिक स्विच ऑफ हो जाएगा, फिर इसके थोड़ी देर बाद ऑटोमेटिक स्विच ऑन हो जाएगा। रिबूट करने से ये होता है, हमारे फोन के एंड्रॉइड सिस्टम में अगर कोई प्रॉब्लम आती है तो वो सॉल्व हो जाती है फोन को रिबूट करने से। ठीक है, अगला काम ये करना है कि आपको अपने मोबाइल फोन का स्टेटस बार ओपन करना है। अगर आपका मोबाइल फोन साइलेंट मोड पे एक्टिवेट है तो मोबाइल फोन को साइलेंट मोड से हटा के रखना है। अगर आपके मोबाइल फोन का ब्लूटूथ अगर किसी भी दूसरे डिवाइस के साथ कनेक्टेड होगा तो इससे आपके फोन के स्पीकर में से साउंड की आवाज नहीं आती है, तो आपको अपने फोन के ब्लूटूथ को भी बंद रखना है। अगर आपके मोबाइल फोन का एयरप्लेन मोड अगर चालू है तो एयरप्लेन मोड को भी आपको बंद करके रखना है। ये जो मैंने आपको 3 सेटिंग बताई ना, इन तीनों में से कोई भी सेटिंग अगर चालू रह जाती है तो आपके फोन के स्पीकर में से साउंड की आवाज नहीं आती है। तो इन तीनों सेटिंग को आपको बंद रखना है। इन तीनों सेटिंग को आपको तब चालू करना है जब आप इनका यूज करेंगे, बाकी समय इन्हें बंद करके रखना है। ठीक है, अगला काम ये करना है कि आपको जो है ना अपने मोबाइल फोन का सॉफ्टवेयर आपको चेक करना है कि अपडेट है या नहीं है। सबसे पहले मोबाइल फोन का इंटरनेट आपको चालू रखना है। इसके बाद फोन का सेटिंग पेज ओपन कर लेना है। ठीक है, सेटिंग पेज में आपको जो है ना सबसे ऊपर ये अबाउट फोन के सामने अगर आपको ये अपडेट का बटन दिखाई देता है तो इसे अपडेट पे टैप करके अपने फोन का सॉफ्टवेयर अपडेट कर लेना है, जिससे आपके मोबाइल फोन की स्पीकर की साउंड की प्रॉब्लम जो है वो सॉल्व हो जाएगी। ठीक है ना, अब देखिए अगला काम ये करना है कि आपको जो है ना अपने मोबाइल फोन का जो स्पीकर होता है, मोबाइल फोन के स्पीकर को आपको है ना हल्के हाथों से साफ करना है। होता क्या, मोबाइल फोन के स्पीकर में थोड़ी बहुत धूल मट्टी चिपक जाती है जिसके कारण साउंड की प्रॉब्लम आती है। तो मोबाइल फोन के स्पीकर को ना हल्के हाथों से साफ करना है। ज्यादा ताकत, दबाव या प्रेशर आपको नहीं लगानी है, नहीं तो स्पीकर के अंदर के जो पार्टिकल्स हैं वो डैमेज हो सकते हैं और फोन का स्पीकर बिल्कुल ही खराब हो सकता है। तो इसलिए आपको ध्यान रखना है, मोबाइल फोन के स्पीकर को हल्के हाथों से साफ करना है। ठीक है ना, अब देखिए आपको अगला काम करना है कि आपको अपने मोबाइल फोन को ना रीसेट करना है। देखिए दोस्तों, मोबाइल फोन को रीसेट आपको तब करना है जब मेरे बताए हुए पिछले प्रोसेस कोई भी काम नहीं करते हैं, तब आपको फोन को रीसेट करना है, अदरवाइज नहीं करना है। फोन को रीसेट करने के लिए आपको फोन का सेटिंग पेज ओपन कर लेना है। सेटिंग पेज में आपको जो है ना सबसे ऊपर की साइड सर्च सेटिंग पे आपको टैप करना है। यहाँ पर सबसे ऊपर सर्च बार में रीसेट आपको लिखना है, तो आपको जो है ना नीचे की साइड एक ऑप्शन शो हो जाएगा फैक्ट्री रीसेट का, ये वाला फैक्ट्री रीसेट पे टैप करना है। अब आपको इस पेज में सबसे नीचे की साइड ये इरेज ऑल डेटा पे टैप करना है। इससे आपका मोबाइल फोन जो है रीसेट हो जाएगा और आपके फोन की स्पीकर की साउंड की प्रॉब्लम जो है सॉल्व हो जाएगी। लेकिन आपको फोन को रीसेट करने से पहले दो बातों का ध्यान रखना है। पहली बात ये ध्यान रखनी है, आपके फोन में जितना भी डेटा है सारा डेटा आप किसी दूसरे मोबाइल फोन में ट्रांसफर कर लीजिए या उसका बैकअप ले लीजिए। दूसरी बात ये ध्यान रखनी है, आपके फोन की जीमेल आईडी और उसका पासवर्ड आपको पहले से नोट करके रखना है। ये दो काम पहले करना है, उसके बाद मोबाइल फोन को रीसेट करना है। ठीक है, तो दोस्तों मेरे बताए हुए सारे प्रोसेस आप यूज करेंगे, इससे आपके फोन के स्पीकर की साउंड की प्रॉब्लम जो है वो सॉल्व हो जाएगी। अगर मेरे बताए हुए सारे प्रोसेस यूज करने के बाद भी आपकी प्रॉब्लम सॉल्व नहीं होती तो आपको करना क्या है। देखिए दोस्तों, आपके मोबाइल फोन का जो सर्विस सेंटर है ना, वहां पर आपको चले जाना, अपना फोन वहां पे दिखा देना है। ऐसा मैं इसलिए कह रहा हूं, देखिए हो सकता है आपके मोबाइल फोन के हार्डवेयर के अंदर कोई दिक्कत आ गई होगी जिसकी वजह से आपके फोन में साउंड की प्रॉब्लम आ रही है, क्योंकि मैंने आपको इस वीडियो में जितने भी सॉल्यूशन बताए हैं मोबाइल फोन के सॉफ्टवेयर के जरिए बताए हैं। ठीक है।